दोस्तों ये है एक नर ग्रेटर सेज ग्राउस जो दुनिया में अपनी अनोखी नृत्य शैली के लिए प्रसिद्ध है। ग्रेटर सेज ग्राउस उत्तरी अमेरिका में सबसे बड़ी ग्राउस की प्रजाति है जिसका वजन 1 से 3 किलोग्राम तक हो सकता है। प्रजनन काल में नर ग्रेटर सेज ग्राउस कई मादाओं के सामने अपनी श्रेष्ठता साबित करने के लिए ऐसे अनोखे नृत्य शैली प्रदर्शित करते हैं। जिसका डांस सबसे अच्छा होता है उसे ही प्रजनन करने का मौका मिलता है। जंगल में ग्रेटर सेज ग्राउस 10 साल तक जीवित रहते हैं, जहां वे झाड़ी और घास के मैदानी क्षेत्रों के साथ साथ घाटियों से सटे पहाड़ी इलाकों में रहना पसंद करते हैं। उत्तरी अमेरिका में ग्रेटर सेज ग्राउस की आबादी लगभग 1.5 लाख है। तो दोस्तों, क्या आपने इन पक्षियों के बारे में पहले कभी सुना है? हमें कमेंट में जरूर बताएं।